पास सैमसंग गैलेक्सी A16, M16 या फिर F16 कोई भी फ़ोन है तो साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं फ़ोन में। इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ पे कॉल वाइब्रेशन का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे इनकमिंग रिंगटोन के अंदर वाइब्रेशन चाहिए तो आप ऑन कर देंगे। ठीक है, यहाँ से आप रिंगटोन वगैरह चेंज कर सकते हैं। बाकी आप यहाँ पे सिस्टम साउंड पे क्लिक करेंगे। अब सिस्टम का जो साउंड है वो कितना तेज बजना चाहिए, सिस्टम साउंड का थीम यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि किस टाइप का साउंड आना चाहिए। अब सिस्टम साउंड में आता क्या क्या है कि एक तो आपका ये सब ऑन होता है बाय डिफॉल्ट। ठीक है, मैं ऑन करके बता देती हूँ। टच का इंस्ट्रक्शन, मतलब स्क्रीन पे टच करते हैं उसका साउंड यहाँ से बंद कर सकते हैं। नंबर डायल करते हैं कीपैड पे, तो इसका बंद कर सकते हैं। आप कीबोर्ड पे टाइपिंग करते हैं किसी को मैसेज, उसका साउंड यहाँ से बंद कर सकते हैं। चार्जिंग का मैं ऑन रहने दूंगी। बाकी स्क्रीन को लॉक अनलॉक करते हैं तो उसका साउंड यहाँ से बंद हो जाएगा। इसके बाद बैक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे। अगर लो वॉल्यूम की प्रॉब्लम है तो यहाँ पे वॉल्यूम आप इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं किसी का भी नोटिफिकेशन, रिंगटोन, मीडिया सिस्टम। ठीक है, ये तो चलो वॉल्यूम की बात हो गई। अब बारी आती है कॉल के वाइब्रेशन की। तो यहाँ पे इनकमिंग कॉल का जो वाइब्रेशन का पैटर्न है वो यहाँ से चेंज हो जाता है। देखते हैं ना, अलग अलग तरीके का वाइब्रेशन होता है वो यहाँ से। बाकी साइलेंट करना है तो यहाँ से क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन का वाइब्रेशन आ जाता है, उसका पैटर्न यहाँ से चेंज कर सकते हैं। फ़ोन को पकड़ के रखेंगे, अलग अलग तरीके का वाइब्रेशन होता है वो आप देख लेंगे। इसके बाद यहाँ पे सिस्टम वाइब्रेशन आ जाता है, तो वाइब्रेशन कितना तेज या कम होना चाहिए वो आप यहाँ पे देख लेंगे सिस्टम का। अब सिस्टम में क्या क्या आ जाता है, तो ये सारे ऑन रहते हैं बाय डिफ़ॉल्ट। वही टच का वाइब्रेशन, नंबर डायल का वाइब्रेशन, टाइपिंग का वाइब्रेशन, और यहाँ पे गेस्चर को मैं ऑन रखूँगी क्योंकि ये बैक वैक करने पे जो वाइब्रेट होता है। चार्जिंग का वाइब्रेशन ऑन रखूँगी, कनेक्टिविटी का पता चलेगा मेरे को। बाकी साइलेंट तरीके से मोबाइल चलाने के लिए मैं ये तीनों को ऑफ कर दूँगी। इसके बाद बैक कर लेंगे। इसको यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं, वही वाइब्रेशन की इंटेंसिटी को कि कितना तेज़ या कम वाइब्रेशन होना चाहिए फ़ोन के अंदर। तो इतनी सेटिंग आप यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन की कर लेंगे। आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।